डॉक्टर साहब इनका खांसी तो पता नहीं। अरे वहाँ कहाँ चले गए भाई? नीचे उतरो, नीचे उतरो। अरे यार पप्पा तू का करा था कम से कम दवाइया तो सही से करावे दियो। आगे पप्पा। अरे वहाँ कहाँ? अरे यार मेरे पीछे कहाँ से आई? अरे तुम यहाँ आओ, यहाँ आओ। तोसिया नहीं से कोई पाई का। अरे तो कम से कम है तो शांत रहा करो। आया है यार यार। अरे अंदर आओ सर। कौन सा खांसी है भाई? इनका खुद नहीं खांसी है। इधर आओ, इधर आओ, बाहर निकलो। उधर से निकलो। अरे का बताई बप्पा यार। आओ आओ आओ। का बताई यार ये तबाह कर देते हैं यार। बैठो बैठो, खांसी हो ना एकदम से चुपान रहा। अरे यार इनका खांसी देख के लग रहा है, ऐसा लग रहा है मुंह से फेफड़ा बाहर आ जाएगा। एक काम करो, इनको प्राइवेट वार्ड में लेके चलो, वहाँ पूरा चेकअप करेंगे। ठीक है डॉक्टर साहब। अरे पापा उतरो यार। ओहो अरे ऊपर आ कहाँ चले गए हो यार? जिनसे बहुरान हो तू। खसिया हुए रे। खसिया नहीं, चलो ऊपर चलो, ऊपर चलो, चलो ऊपर। चलो पापा चलो। यहाँ लेटाओ, यहाँ। जा अंदर घुस लो। हाँ लेट जाओ, लेट जाओ, लेट जाओ बड़ी। हाँ हाँ पकड़े। अरे यार तुम इधर आओ। अरे यार, अरे मेरा मरीज है भाई, तुम क्या कर रहे हो यार? उनके पीछे का पड़ा हो। अरे यार ये कहाँ से आई गई खसिया यार? हमने आवत है। अरे भाई मेरी पेशेंट है भाई, क्यों नहीं समझ रहे हैं यार? माफ कर दी। बैठो बैठो तो बताइए। आपको बैठो, आपको बैठो। एकदम से यार तो यार का बहुरान में एकदम से। अस्पताल में आई खुदा की खांसी बना लीजिए, एकदम दिमाग खराब करके रखो। ये आफत है पूरा यार, ये पूरा आफत का पुड़िया है। डॉक्टर साहब बाहर निकालो, हम आने अरे दो। माफ कर दे बहनी। बाहर निकालो। लेटो लेटो। लेटो यार तुम यार। ये यार, डॉक्टर साहब पकड़ दो कि ना पकड़ दो, एकदम पागल। अरे हम डॉक्टर हैं भाई, हम डॉक्टर हैं, मत परेशान करो। खसिया परेशान किए। अरे तो तुम डॉक्टर बन जाओगे। यार कौन है? कहां निकाल? छोड़ो छोड़ो छोड़ो। कहां गए बप्पा? अरे यार उसको भी लेके गायब हो गया भाई, मेरी मरीज है यार। नीचे मत लो डॉक्टर। कहां है? नहीं पुराना आ रहा था बार बार। अरे वो कार पे है यार। यार बप्पा तू का बहुरान है यार, नहीं ले ले भाग भाग उड़ा था। तो मेरा हॉस्पिटल बर्बाद। अरे यार कहां है बप्पा? अरे यार वहां है, कहां कर? अरे यार बप्पा उतारो यार, तू इन्हें लेके कहां कहां भाग जा। इधर